हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल एक्स। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों मेरा एक न्यू सब्सक्राइबर ने मेरे से पूछा था कि जो आप इंट्रो आउट्रो बनाते हो वो कैसे बनाते हो, किस हिसाब से बनाते हो। तो उसके बारे में अगर थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा। चलिए चलते हैं हमारे डिस्प्ले पर, उसके बाद हम आपको हमारे केक की वीडियोस दिखाएंगे। चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों अब हम आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों सिंपली हमने क्या करना है, इसमें प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। इसमें हमने सर्च मारना है इंट्रो वीडियो INTROVIDEO। इसमें चौथे या तीसरे नंबर पे हमको ये ऐप मिल जाता है। मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है, आपने नहीं किया तो कर लीजिए। मैंने इसको ओपन कर लिया है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। आप अपने पसंद अनुसार इसमें इंट्रो चुन लीजिए, जैसे मैंने चुन लिया। अभी कुछ सेकंड का ऐसे मतलब स्क्रॉल करेगा, लेकिन आप इस पर ध्यान नहीं देना है। आपने सीधा डाउनलोड के नीचे जो ब्लू कलर का निशान जो दिख रहा है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने क्लिक कर दिया, फिर कुछ इस तरीके से डाउनलोडिंग हो जाएगी। फिर नीचे यूज़ का ऑप्शन आ जाएगा, यूज़ हमने कर लेना है। और ऊपर वीडियो पे क्लिक करके चलाकर देख लेना है किस तरह का वीडियो है। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से दिखाया गया है। ऊपर लोगो, नीचे टेक्स्ट है और आप कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पर लोगो है, उसके नीचे टेक्स्ट, मतलब हम कुछ भी लिख सकते हैं। और इसमें हम म्यूज़िक भी जो है ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको एडिट कर लेना है। चलिए चलते हैं अब हमारी वीडियो की तरफ।